गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नितेश शर्मा व्लॉग्स। तो आज के व्लॉग में यार मैं आप सभी को लेके जाऊंगा कुछ करीब 7 साल पीछे, यानी कि 2015 के अंदर आपको मैं लेके जाऊंगा। 2015 के अंदर जब मैं डीएन कॉलेज में पढ़ता था, तो डीएन कॉलेज के बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट का एक टूर की हमने वीडियो बनाई थी। और 2015 में नैक पीए टीम जो ग्रेड देती है कॉलेजेस को, वो हिसार में आई थी। और हिसार के अलग अलग कॉलेज जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेजेस आ रहे थे, उनको एक ग्रेड देने के लिए वो हमारे डीएन कॉलेज में आए थे। तो हमारे जो एचओडी थे, इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट के एचओडी थे, उन्होंने हमारे को एक टास्क दिया था कि आप एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट की एक वीडियो बनाएं और दिखाएं कि हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट कैसा है। तो ये वीडियो हमने बनाई थी नैक पीए टीम के लिए। हमारे कॉलेज को ए ग्रेड दिया था जिन्होंने, मतलब ये सारा कुछ तैयारी के बाद जिन्होंने ए ग्रेड दिया था। और ये वीडियो स्पेशली उन्हीं के लिए थी, नैक पीए टीम के लिए। और आज मैं वही वीडियो आप सभी को दिखाना चाहूँगा कि 7 साल पहले, यानी 2000 अराउंड, मेरे को अच्छे से याद नहीं है, बट 7-1 साल हो गए होंगे, 2015 के करीब हमने ये शूट किया था। तो चलो लेके चलता हूँ आपको डीएन कॉलेज हिसार में, और देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट, बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट कैसा है और क्या कुछ फैसिलिटी है उसमें। और ये जो फैसिलिटी है ये 2015 के अकॉर्डिंग है, अभी शायद और भी नए नए चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। तो चलो चलते हैं कुछ 7-1 साल पहले 2015 में, चलो मिलते हैं। It is my small effort to introduce you to electronics department of my college, specially for the NAC peer teams, to show the major strength of electronics department. So let's have a quick walk to electronics department. This is the main entrance of my college, and we have to go to electronics department, which is just right side of the main entrance of my college. So this is the electronics department. The electronics department office, there is electronics lab number 1. This is the electronics lab number 1. Let's walk inside the lab. This is one of the best electronics lab which competes with the graduation labs of top engineering colleges and other degree colleges. We have sufficient amount of power supplies for operating experiments. As you see in this lab, there is a lots of charts like PN junction, logic gates, transistor fundamentals and many more which help students for operating the experiments. We also have the computer lab for students. We have all kind of measuring and testing equipments. Let's have a quick tour on instruments room. We have all kind of measuring and testing equipments like cathode ray oscillators, IC tester. We have two types of cathode ray oscillator, analog and digital. And we have breadboards, microprocessor kits, soldering machines, drilling machines, various amount of voltmeter. We also have op-amp kits, JFETs, UJT, digital trainers, and many other equipments. You can see that shift registers. We have wide range of electronics components like ICs, transistors, LEDs, resistance. You can see that there is a various range of resistance, transistors and ICs. This is the second lab of electronics. This is the second lab of electronics. We call it the smart lab, because it is fitted by smart board. This lab is specially for the microprocessors. As you see in the lab, there is a lot of charts like 8085 instruction sets, communication sets, interfacing peripherals, which helps the students a lot. This is the hole inside the TV. We also have a green box for e-waste. Our electronics department perfects best practical knowledge as well as theoretical knowledge. That's why our senior is placed
टॉप मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक स्टोर एमएनसीज टिफर श्री पिलानीज आईआईटीज एंड मेनी अदर टॉप कंपनीज इट इज माय स्मॉल एफर्ट टू शो द बेस्ट क्वालिटीज ऑफ माय इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट थैंक यू सो मच। तो अभी जैसा आपने देखा यार, मैंने जो अभी 2015 में टूर दिया था इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट का, और ये वही डिपार्टमेंट है यार। ऐसा नहीं है कि मैंने टूर उठा के सीधा टूर दे दिया और ऐसा कुछ नहीं, मैंने खुद यहाँ पर बीएससी कंप्लीट करी है अपनी, और इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में मैंने 3 साल लगाए हैं, जहाँ मैंने पीएन जंक्शन डायोड से लेके एवलेंच ब्रेकडाउन कैथोड रे ट्यूब आईसी फैब्रिकेशन और अलग अलग तरह की आईसीज वीएलएसआई और बहुत तरह की अलग अलग चीज़ें इस पर एक्सपेरिमेंट करें, इनकी थ्योरी पढ़ी है और हमने यहाँ से डिग्री ली है। और मेरे जितने भी दोस्त अगर ये वीडियो देख रहे होंगे जो मेरे साथ यहाँ पर पढ़े होंगे तो वो ज़रूर मुझे इसमें कमेंट करेंगे। तो ये था डीएन कॉलेज का इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट, और बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट है। अभी और भी बहुत चेंजेस इसमें हो गए होंगे, और तो अगर किसी को भी एडमिशन लेना है तो वो स्टार्टिंग के ये वीडियोज़ वगैरह देख सकते हैं। और ये तो 2015 का है, अभी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजीज़ लैब में अभी आ गई होगी। तो मेरा यही एफर्ट था कि मैं कुछ पुराने टाइम में आपको लेके चलूं, और जो जो डीएन कॉलेज से पढ़ा होगा उसे काफ़ी वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो मिलते हैं फिर इसी के साथ नए वीडियो में, बने रहें आप सभी। इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और जितना ज़्यादा हो इस चैनल को फैलाओ यार, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मिलते हैं इसी के साथ नए वीडियो में, अपना ख्याल रखें और बचकर रहें। गुड बाय, टाटा, सी यू।